नमस्ते दोस्तों, आप सब कैसे? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। उमा ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों सुबह सुबह गुड मॉर्निंग। ये देखिए दोस्तों, मैं अब लगाने लगी हूँ कानों में टोपी। मुझे बहुत सर्दी लगती है कानों में। स्वेटर ना पहनूँ तो चल जाएगा, लेकिन कानों में टोपी ना लगाऊँ ना तो मुझे बहुत दिक्कत होने लगती है। ऐसी ठंडी ठंडी हवा लगती है, लगेगी कि जैसे कानों में बर्फ़ जम रही हो, और फिर बहुत ख़राब दर्द होते हैं और बंद बंद से लगने लगते हैं। मैं टोपी लगाने लगी। सुबह शाम गलन वाली सर्दी पड़ती है, दिन में तो नहीं सर्दी लगती है, धूप इतनी तेज़ निकलती है, लेकिन सुबह शाम ठंड लगती है गलन वाली। टोपी लगाने लगी। कैसी मेरी टोपी लग रही है आप लोग ज़रूर बताना मेरे ऊपर कैसी लग रही है। ये देखिए फूल है मेरी टोपी में। ढीली हो गई है थोड़ी से। पहले बड़े बड़े बाल थे, जूड़ा लगाती थी, तो लगाते लगाते टोपी ढीली हो गई। अब रह गए जरा से बाल तो टोपी ढीली समझ में आती है। तो दोस्तों आज सुबह सुबह मैं जा रही हूँ उबालने सिंघाड़े। बिट्टू के पापा फिर से लेके आए सिंघाड़े। कह रहे थे सुबह जल्दी उबाल देना नाश्ता के लिए, और जल्दी उबालना भी पड़ता क्योंकि साहिल का आज स्कूल है और साहिल के पापा की छुट्टी है। कल साहिल की छुट्टी थी, आज साहिल स्कूल जाएगा। उसका आज स्कूल खुला है, आज से पेपर शुरू है। कल प्रोजेक्ट बनाना था तो इसलिए छुट्टी थी। यहाँ पर रख दिया मैंने चाय पकने के लिए। शाम के बोल रहा था मम्मी टिफिन में ना मुझे पराठा बनाना ना रोटी सब्जी बनाना, कुछ नहीं लेके जाऊंगा, सुबह जल्दी सिंघाड़े उबाल देना, सिंघाड़े लेके जाऊंगा मैं स्कूल। अभी उठेगा तो सीधा किचन में आएगा, देखिएगा कि मम्मी सिंघाड़े उबाली है कि नहीं। झाड़ू में रख दो, उबल जाएंगे। बड़े कुकर में रखूँगी उबलने के लिए, ये छोटे छोटे हैं तो इनमें पूरे नहीं आ पाएंगे सिंघाड़े। ये 2.5 किलो ले आए थे बिट्टू के पापा, इसमें रखूँगी उबलने के लिए। ये बड़ा है, 5 लीटर का है। ये छन्नी रख के और ऊपर से कपड़ा ढके रहती हूँ तो छन्नी गंदी नहीं होती और नीचे से कुकर भी नहीं गंदा होता। क्या कर रही हो? ठंडी में कैसे बैठी हुई है? इंतजार बड़ा खराब होता है। पूरा भर गया कुकर, इतने बच गए, आ नहीं रहे हैं इसमें। पता चले अभी और भी निकालने पड़ जाएं, क्योंकि ढक्कन लगाऊंगी, पानी डालूंगी पूरा भर जाएगा। देखती हूँ पहले पानी डाल लूँ। पानी मैंने डाल दिया है, ज़्यादा नहीं भरा है, तो फिर सीटी लगती है तो पानी निकलने लगता है। ढक्कन बंद करके देखती हूँ। दोस्तों ढक्कन नहीं बंद हो रहा था कुकर को, तो इतने और सिंघाड़े निकालने पड़े हैं, तो ढक्कन बंद हुआ, अंदर जा ही नहीं रहा था ढक्कन। मैंने रख दिया है उबलने के लिए सिंघाड़े। यहाँ पर पक रही है चाय, दूध डाल दो। आज बिट्टू के पापा बिना जगाए जग गए हैं, क्योंकि उनको बहुत खांसी आ रही है। 1 हफ्ते से इतनी खांसी आती है कि सो नहीं पाते हैं, रात में बहुत आती है। क्या कर रहा है रानी? डाल दे रही हूँ डलिया में, कच्चे खाने के लिए हो जाए। चाय मेरी पक गई, चाय छान लूँ। मैं और बिट्टू पापा चाय पियेंगे। साहिल को जगाऊंगी तो वो भी ब्रश करेगा। छान लूँ जल्दी से। चाय मैंने छान लिया है, जा रही हूँ बिट्टू के पापा का दे दूँ। बिस्तर में हैं अभी, निकले नहीं हैं बिस्तर से। उठो भाई, चाय आ गई बनके। सर्दी में गरम गरम चाय पीने का मज़े ही कुछ और है। दोस्तों आप लोग भी पी जाइए चाय, सर्दी में गरम गरम चाय। देखिए फ़ोन चला रहे हैं, टाइम नहीं पास हो रहा है तो फ़ोन चला रहे हैं। बहुत खांसी आती है, रात में सो नहीं पाते। लीजिए चाय। लीड लगाएं तो कौन सुनाई देगा? दोनों कान में लीड लगा लेते तो कितना भी बुलाओ सुनाई नहीं देता। शाहिद उठो बेटा, टाइम हो गया है, पापा की तो आज छुट्टी है। चलो उठो, आ जाओ आ जाओ। मैंने सिंघाड़े उबालने के लिए रख दिया है, तुमने शाम को बोला था ना कि टिफिन में ले जाऊंगा। उठो, 6:30 हो गया है। आ गए दूध पी के?
ये देखिए दोस्तों अब आ गई लेट में, दूध दिया था चाहिए। चलो हटो, बहुत खांसी आती है, शुरू होती है ना तो सांस नहीं ले पाती, इतनी खांसी आती, पता नहीं क्यों आ रही खांसी। सिरप भी पी रहे हैं 2-2, पता नहीं क्या हो गया, ना जुकाम हुआ ना बुखार आई, एकदम से खांसी शुरू हो गई। दोस्तों जा रही हूँ मैं चाय पीने, आप लोग भी चाय पी लीजिए। दोस्तों साहिल उठ गया सो के, ब्रश कर लिया, अब जा रहा नहाने। साहिल मैंने सिंघाड़े उबाल लिए, हाँ सिंघाड़े उबाल लिए, चटनी पीस लिया, अब जा रही हूँ सीटी निकालने। दोस्तों जितनी देर मेरे सिंघाड़े उबले हैं मैंने चाय पिया है, आटा गूंजा है और चटनी पीसा है सिंघाड़े के साथ खाने के लिए। इस बार साहिल मैंने 2 मिर्च डाले हैं, ज़्यादा खड़ू नहीं पीसी है चटनी, पिछले बार बहुत कड़ू चटनी थी, बहुत कड़ू लगा। जा रही हूँ जल्दी से सीटी निकाल लूँ, पता चले घोर के लपसी ना बन जाए सिंघाड़े। नहा लो जल्दी से। साहिल नहाने जा रहा है अब, क्योंकि पापा को बहुत खांसी आती है। दोस्तों निकाल सीटी, उठ भी नहीं रहा है खांसी कुकर। क्या हो गया रानी, डर लग रहा है क्या? क्या निकल रहा है कुकर से? दोस्तों पानी निकल रहा है, धुआं निकल रहा है कुकर से। बोल रही है, पता नहीं क्या कह रही है, कह रही होगी कि बंद करो। निकल गई सीटी, देखो क्या हाल है सिंघाड़न का। ये देखिए दोस्तों अच्छे उबले तो दिख रहे हैं सिंघाड़े, फटे नहीं हैं। छील के देखेंगे कैसे हैं। सिंघाड़े निकालते देर नहीं लगे, कुकर से बैठ गए। दोस्तों इसको बहुत उबले सिंघाड़े अच्छे लगते हैं खाने में, बैठ गए जल्दी। दो सिंघाड़े चाहिए? हाँ चाहिए। देख रहे हैं साहिल सिंघाड़े मांगने लगी, अभी ठंडे नहीं हुए, अभी देंगे, रुक जाओ ठंडे हो जाएं। नमस्ते दोस्तों, मैं हो गया हूँ तैयार, अब मैं जा रहा हूँ स्कूल। मम्मी ने मेरे टिफिन में भर दिए उबले सिंघाड़े और आज है मेरा पहला पेपर। आशीर्वाद दो कि अच्छा जाए। मेरा आशीर्वाद तो दोनों के लिए हमेशा रहता है, अच्छे से देना है ना। दोस्तों साहिल शाम की बोल रहा था, मम्मी मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि आप सिंघाड़े मेरे लिए सुबह उबालोगी। हो गया विश्वास? जाओ, एक दूसरा टिफिन है, एक दूसरा इसमें आ नहीं रहे थे सिंघाड़े, तो मैंने इसमें भरा ही। 4-5 और दे दो, हाथ में खा लो। छीला नहीं है ना अभी, देखो सारे रखे हुए हैं तुम्हारे लिए, छीला बहुत गर्म लग रहे थे। इस बार पूरे सही निकल रहे हैं, एक भी नहीं टूट रहे हैं। पापा पानी डलवा दिए थे, पिछले बार तो पीछे आ गए थे, टूट रहे थे। रानी भी खा चुकी सिंघाड़े, साहिल का टिफिन लग गया। अब ठंडे हो जाए फिर छीलूंगी। आज पापा साहिल रात भर नहीं सोए, बहुत खांस रहे हैं, बहुत खांसी आ रही। मैं पापा को बांध के गाड़ी में भर के हॉस्पिटल लेके जाऊंगा, पिछवाड़े में सुई लगवाऊंगा। बैग, मेरा बैग वो रखा है, इसको किसी पन्नी में कर दो और दिखाओ मैं क्या क्या लेके जा रहा हूँ। हाँ डब्बे को। ये देखिए दोस्तों क्या क्या है, क्या क्या है बारे? इलेक्ट्रॉल है, रुई है, दवा है, ट्यूब है, पट्टी है, बस। जमा ना करना, ले आना, जमा हो जाएगा तो आधी ज्यादा चीजें निकाल लूंगा, इतनी सी रुई रख दूंगा, बस काम खत्म। कौन वाली पन्नी ना, बड़ी ना, तो बन पाएगा। मजा आएगी आज। बैग लेके जा रहा हूँ, इस वजह से इसको पन्नी में कर रहा हूँ क्योंकि वो कीड़ा ना निकले। पिचका ना देना डिब्बा, बैग पिचक जाएगा, हवा भर के फुला दूंगा। आओ उठिए, सिंघाड़े उबल गए, लीड लगा लेते हैं। पापा तो सुनाई नहीं देते। मिठाई ऐसा लग रहा है, मिठाई का उबल गए सिंघाड़े, आ जाओ। ऐसा लग रहा है मिठाई का डिब्बा। अच्छे से डालो। अरे ये तो मेरे जूते की लंबाई का चौड़ाई का बैग है, देखो। चलो आज से साहिल के पेपर शुरू, अच्छे से देना है ना। कोई बोतल
दो, वो गंदी हो गई, दूसरी बोतल में पानी भर दो। ये वाली ठीक है? हम्म, हाँ, ले पकड़ो, खा लो बैठ के अच्छे से। हाँ, टाइम हो गया क्या? हाँ, तो खा लो। लाओ मैं छील लूँ, छीलूं? तुम कहाँ बैठी हो सिंघाड़े खा के? आजा नीचे। कहाँ बैठी हुई है भंडारिया में? क्या कर रहा है? अरे आजा, जल्दी है ना, जल्दी से पेपर दे के आ जाओ, अच्छे से पेपर बने। टोपी लगा के जाया करो साहिल। टोपी लगाने से मैं टोपी लगाऊं तुम्हें क्या लगती हूँ? सही बता साहिल, देखो अच्छा नहीं दिखना, ठंडे से बचना। अरे गिर गई है। अब मैं जी आने लगी, बहुत सालों बाद आई। ठंडे से बचना है, अच्छा नहीं दिखना है। चलो जल्दी, बाय बाय। गेट इधर कर दो। दोस्तों साहिल स्कूल चला गया और अब जा रही हूँ मैं, छीलूंगी सिंघाड़े, ठंडे हो गए हैं। साहिल का टाइम हो गया था स्कूल का, तो गरम गरम जल्दी जल्दी छीली थी, छील लूँ। यहाँ पर उठ गए हैं बिट्टू के पापा, करेंगे नाश्ता। तो इस बार ना अच्छे उबले हैं, पानी नहीं डाला है मैंने, छीलने में अच्छे निकल रहे हैं। पिछले बार आपने पानी डलवा दिया था ना, तो पानी पानी हो गया था अंदर। जा रही हूँ दोस्तों, जल्दी से छील लूँ। और मैंने आटा भर भूंजा है, ना दाल बनाई है अभी, ना सब्जी बनाया है। तो देखती हूँ क्या बनाऊँगी, दाल बनाऊँगी कि सब्जी। जल्दी से छील लूँ। छिल गए सब? हाँ अच्छे लगे। चलो नाश्ता के एक भी चिपचिपे नहीं निकले, पानी नहीं है। चलो नाश्ता कर। डाला है ना, उस बार आपसे बोल रही थी कि पानी नहीं डाला जाता, बोल रहा था ना सिंघाड़ी वाला के ऊपर से पानी न डालना। चलो ठीक है। रानी आज बहुत खा गई, जान कितने खा गई है। उसको ये अच्छा खाती तो है नहीं गाय छिपकर, कूड़ा वाली को देंगे। पिछले बार डाल दिया तो सब बार से सारी रख दूँ। फिर चटनी जाने कितनी सारी ले गया, थोड़ी सी बची है। ठीक। फिर आप मम्मी इस बार करूँ नहीं चटनी, कहाँ खाओगे? दोस्तों नाश्ता कर ले हम लोग, आप लोग भी कर लीजिए सिंघाड़े का नाश्ता। तो मिलते हैं थोड़ी देर में, ठंडे हो जाएंगे, खा लें। दोस्तों मैंने और बिट्टू के पापा ने उबले सिंघाड़े का नाश्ता कर लिया है, और अब बना रही हूँ मैं चाय। तो दोबारा चाय पियेंगे मैं और बिट्टू के पापा। चाय पीने के बाद फिर काम शुरू करूँगी करना, फिर उसके बाद बनाऊँगी खाना। खाने में क्या बनाऊंगी देखती हूँ, दाल बनाऊंगी कि सब्जी, कुछ ना कुछ बनाऊंगी। यहाँ पर बैठी हुई है महारानी, और वहाँ पर कौन बैठा दिखाती। नाश्ता करने के बाद बिट्टू के पापा बैठे इंतज़ार कर रहे हैं चाय का। चाय बना के लाए, चाय पिए, चाय पियेंगे बिट्टू के पापा, फिर अपना वो अपना काम करेंगे, मैं अपना काम करूँगी। क्या काम करेंगे, दाढ़ी बनाएंगे, नहाएंगे, बस उनका तो यही काम है। मेरे पास बहुत काम है। चाय पीऊँगी, बिस्तर सही करूँगी, झाड़ू लगाऊँगी, पोछा लगाऊँगी। और कल तो शायद की ड्रेस मैंने सब धुल दी थी, बिट्टू के पापा की ड्रेस रह गई है, धुलूँगी, फिर नहाऊँगी, फिर खाना बनाऊँगी। दोस्तों सुबह नाश्ता बना लो ना, सब लोग नाश्ता कर लेते हैं, तो खाना की ज़्यादा चिंता नहीं रहती, आराम से काम हो जाता है, खाना भी बन जाता है। दोस्तों चाय मेरी पक गई है, जा रही हूँ छान लूँ चाय। दोस्तों जा रही हूँ बिट्टू के पापा के पास बैठ के आराम से चाय पीऊँगी, फिर उसके बाद काम शुरू करूँगी। लीजिए मेरी भी पकड़िए, दोनों पकड़िए, नहीं गिर जाएगी। पी लें चाय, मिलते रहेंगे थोड़ी थोड़ी देर में। दोस्तों मेरा काम हो गया, काम से खाली होते होते मेरे साहिल आ गया स्कूल से पेपर दे के, और खाया है काजू। तो लगाए हुए मुंह पे क्या लगाया, देखा देखा, ये क्या लगाए नमक।
खाता रहा है काजू नमकीन वाली, तो लगाए घूम रहा है नमक। तो दोस्तों आया है हमारा पार्सल। पार्सल में क्या क्या आया है दिखाती हूँ आप लोगों। हाँ पन्नी खा लो पूरी। तुम क्या खाने में लग गए? सिंघाड़े खा रहे हो? अभी तक खाते रहे हो काजू, अब सिंघाड़े खा रहा है। ये देखिए दोस्तों हमारा आ गया है पार्सल। पार्सल में क्या क्या आया है? 2 पैकेट नमकीन के, 1-1 किलो वाले, 1-1 किलो नहीं पौवा भर। पौवा भर नहीं। और ये है सोहन पापड़ी, ये है किशमिश, 1 रुपए में मिली है। 1 किलो है शक्कर, ये 1 रुपए की, ये भी आधा किलो, आधा किलो शक्कर है, और पोहा है, और काजू है, और नमकीन वाले काजू हैं। नमकीन वाले काजू फ्री में आए थे क्या? 1 रुपए का 1 रुपए का नमकीन वाला काजू और शक्कर, और 1 रुपए की शक्कर है ना। अब तुमको क्या चाहिए? अब इनको लगी है भूख, खाना चाहिए। मैं जा रही हूँ कपड़े डाला। अभी तक नहाई नहीं है, छी बदबू आ रही है। अरे नहा चुकी हूँ, पागल हो क्या? कहाँ बदबू आ रही? तुम अपने आप को देखो, तुमको तुम्हारे से खुद बदबू आ रही है। अच्छा अभी खाना नहीं कुछ भी बनाया ऐसा है, अभी जा रहा काम हूँ। से खाली हुई। ऊपर चल रहे हो? नहीं हाथ में जाओ। मैं जा रही हूँ कपड़े डालने। दोस्तों कपड़े डालने गई थी मैं, तब खा रहा था सिंघाड़े। मैंने कपड़े डाले, थोड़ी देर धूप में बैठी रही हूँ और नीचे आई हूँ, तब भी ये लड़का सिंघाड़े खाते मिला है मुझे। कितना खाते हो साहिल? पता नहीं। इतना सारा खाते हो तो भी तुम सूखी हड्डी हो, क्या बात है? अंदर से मजबूत ऐसा तो नहीं है कि हड्डी अंदर से ठोस हो मजबूत? पोली है, पोली पुलाई तो नहीं है ठोस है ना। ठोस। उबले सिंघाड़े बचे थे साहिल, खा लो। खाया खा गए? ओका। अरे बाप रे, देखिए दोस्तों उबले सिंघाड़े कुल बच गए थे मेरे और पापा के खाने से, वो खा गया। और ये पन्नी पूरी काजू से भरी हुई थी नमकीन वाली, ये भी खा गया। और जाने कितने कच्चे सिंघाड़े बचे थे, वो भी खा गया। खाओगी? ये लड़का बड़ा भुक्खड़ है, ला मुझे भी दो। अरे गिरा दिया। पकड़ना नहीं आता, हाथ में शक्तियाँ नहीं आए। सत्या नहीं, क्योंकि मैं कम खाती हूँ। तुम ज़्यादा खाते हो तो भी ऐसे हो कि लग रहा है खाना नहीं मिलता है। जो लोग देखते हैं, हड्डी ठोस है लेकिन आंखें नहीं है ठोस। आंखों का पावर क्यों नहीं बढ़ रहा है खाने आंखें से? सड़ गई हैं, सड़ गई हैं आंखें। निकला देगा? निकला दो, चीलकियाँ से लगवा दो। दोस्तों आंखों का पावर नहीं इसका सही हो रहा है, बढ़ ही रहा है, कम नहीं हो रहा है। खाने में जाने कितना खा जाता है ये लड़का। अब मैं जा रही हूँ कुछ खाना बनाऊंगी तो खाना भी खा जाएगा ये लड़का भुक्खड़ कहीं का। और यहाँ पे ये भी भुक्खड़ खाने में लगी है। देखो तुम्हारे सौजन में ये भी भुक्खड़ हो गई, ये भी भुक्खड़ खाने लगी है। घसीट के लेके आई कि कह रहे दोनों लोग खाएंगे बैठ के एक जगह ना। ठीक है खाओ तुम सिंघाड़े, मुझे भी एक और दे देना छील के, है ना। मैं जा रही हूँ पापा से पूछूं तो कुछ बनाऊं। दोस्तों मैंने खाए सिंघाड़े, मम्मी को लगाने पड़ रही झाड़ू। हाँ बहुत खुश ना हो मम्मी। बल्ले बल्ले सब बल्ले बल्ले सब सुना इधर, मैं झाड़ू लगा रही हूँ, तुम्हें भी काम बता रही हूँ। मेवा वाला कंटेनर लेके आओ, मेवा भर के रखो। मैं जा रहा हूँ खेलने, मुझे खाना बनाना। मैं चला जाऊंगा खेलने। चले जाना खेलने, मुझे खाना भी बनाना है। दोस्तों यहाँ खुफिया अलमारी में रखा है कंटेनर, ये रहा, ये निकल गया। मैं ले आया कंटेनर, मम्मी भरेंगी। हाँ मैं नहीं भरूंगी, तुम भरो। चलो तो खाली है पूरा, क्या क्या भरना है? मेवा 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 हो गया। तू भी मेवा है क्या? तेरे को भी भर दूं। जा रहा। दोस्तों ये डलिया में बचा है राशन, ये रखेगी मम्मी किचन में। साबा साबा बल्ले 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 साबा परेशान ना किया करो। हाँ बल्ले बल्ले साबा साबा। मम्मी आप जितनी देर में खाना बनाओगे उतनी देर में बाहर खेल लूँ। थोड़ी खेलना, ज्यादा देर नहीं। पर जब खाना बना लेना तो मैं खा लूँगा खाना, फिर चला जाऊँगा खेलने।
फिर जाओगी नहीं, खाना बना लूंगी तो बुलाऊंगी तो आ जाना, ज्यादा देर चिल्लाना ना पड़े। तो पेपर चल रहा है, ज्यादा खेल में ना रहो, ठीक है ना, पढ़ाई भी करना है। तो दोस्तों अब मिलेंगे सीधे कब? खाना बनाने के बाद। बाय बाय। दोस्तों मैंने और बिट्टू के पापा ने खाना खा लिया है। खाना खाने के बाद बिट्टू के पापा ऊपर गए छत में धूप में, और साहिल ने खाना नहीं खाया है, बच्चों के साथ बाहर खेलता रहा है, खेल के आया है तो लेट लेट टीवी देखता रहा है और सो गया है। जगाए खाना खा लो, नहीं खाया है। कच्चे सिंघाड़े खाया, स्कूल से आने के बाद उबले सिंघाड़े खाया, काजू खाता रहा, स्कूल में भी उबले सिंघाड़े खाता रहा, भूख नहीं थी, इसने खाना नहीं खाया है और सो गया है। पता नहीं आज इतनी जल्दी से क्यों सो गया, सोता नहीं है। बोलो भी कि थोड़ी देर लेट लो, नहीं लेटता है, आज सो गया। शायद क्यों सो रहे हो? मन की इच्छा है, शाम को है, कभी जल्दी सो जाएगा, 9 बजे सो जाएगा, 10 बजे सो जाएगा, कभी कभी 11 बज जाएंगे, 12 बज जाएंगे, 12:30, सोता नहीं है, सो गया है। दोस्त बिट्टू के पापा छत में गए हैं, मैं भी जा रही हूँ धूप में, थोड़ी देर बैठूँगी क्योंकि लगी है ठंडी। खाया है खाना दोस्तों, तेल भी आया है मेरा उसमें पार्सल में, तेल भी मंगाए थे। थोड़ी देर बैठूँगी धूप में। ये देखिए दोस्तों, लेके आए हैं बिट्टू पापा चटाई ऊपर, लेटे बैठे फ़ोन चला रहे हैं मुझे से। क्यों रानी आई है क्या ऊपर? हाँ, रानी तो नहीं आई? बहुत अच्छी धूप लगती है, मुंह में बहुत तेज लगा करती, हाथों पैरों में धूप नहीं लगेगी, मुंह में जरूर लगेगी। हवा भी चल रही है दोस्तों, पता नहीं पेट में कौन आया, धूप में नहीं बैठ पाऊंगी, कोई आ गया, देखती हूँ कौन आया। साहिल सो रहा है, देखिएगा अभी नहीं उठ के कौन आया है। सुंदर कांड को कहने आई थी एक आंटी, देखो जा पाते हैं कि नहीं। क्यों साहिल, सुंदर कांड में चलोगे क्या? हैं, चलो। एक तो दूर है गेस्ट हाउस से कर रही हूँ सुंदर कांड, तो मन नहीं कर रहा है जाने को, देखते हैं जाएंगे कि नहीं। 4 बजे से शुरू है, पता नहीं कितनी देर होगा। दोस्तों अब मैं जा रही हूँ ऊपर, कोई भी आता रहा है, अब नीचे नहीं आऊँगी, थोड़ी देर बैठूँगी धूप में। तो वीडियो को यहीं पे एंड कर रही हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा। मिलते हैं नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।